हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। तो सुबह का सारे काम हो गया और बच्ची को पढ़ाना भी हो गया। थोड़ी टाइम में जाऊंगी नीचे बच्ची को छोड़ने को। आज भी 2 एग्ज़ाम हैं, तो कल का पेपर बहुत अच्छा रहा। आज देखते हैं कैसे है क्या नहीं, क्योंकि उसको मराठी अच्छा नहीं लगता। बट देखो, सब्जेक्ट रहेगा तो पढ़ना तो पड़ता है। तो सुबह सुबह पेटी से चाय खाया था बच्चा लोग, और बाद में अभी बना दिया मेथी का पराठा। मेथी साग आते हैं ना, तो बहुत बार मैं मेथी आलू की सब्ज़ी बनाती हूँ, पराठा बनाती हूँ, और बहुत सारा रेसिपी मैं बनाती हूँ। तो और पूजा पाठ करके भी हो गया। तो चलो फिलहाल कुछ नाश्ता कर लेते हैं, फिर जाएंगे नीचे, फिर आके लंच करेंगे। और बच्ची भी जल्दी आ जाएगा, तब तक देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। और बाद में बैठूंगी एडिटिंग में, और बहुत सारा काम है पेंडिंग, वो सब करना पड़ेगा। तो चलो बाद में मिलते हैं। गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। सुबह का ब्रेकफास्ट में चाय के साथ पेटीज। तो चलो करते हैं एंजॉय। आज लंच में बनाया मेथी के पराठा, दही, बस स्वीट कर्ड और ऑनियन और स्वीट। बस आज के लंच में इतना ही। खुल के दिखाओ मेरा कीबोर्ड कैसे है। ओपन। बहुत छोटा है। 60% कीबोर्ड है। 100% नहीं। नहीं, मतलब लेआउट छोटा सा RGB मैकेनिकल कीबोर्ड है। चलो लगा के दिखाओ। इसका आवाज सुनोगे? भाई थोड़े होगा चालू होने के बाद ही। नहीं, आवाज तो सुन पाओगे ना। हाँ। अभी अभी आया RGB वाला कीबोर्ड। बहुत ही अच्छा है ना? बेटा का पसंद है। इसमें अलग अलग मोड्स भी है, मतलब ये जो है ना, इसका ब्राइटनेस को फंक्शन से अलग अलग कलर भी चेंज होता है। मल्टी कलर है। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। वीडियो में उतना नहीं समझ में आ रहा था मुझे भी, लेकिन असली में ऐसा ये वाला ज्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। जैसे ये देखो, ये देखो, है ना? बहुत ही बढ़िया। वाह, कलर भी चेंज हो रहा है। नाइस। आज मेरी नया कीबोर्ड आ गया, बेटा ने मंगा दिया। और ये है स्पीकर, ये है माउस और नया मॉनिटर। तो अभी एडिटिंग करने बैठी हूँ और नया कीबोर्ड यूज़ करके भी देखती हूँ कैसे है क्या नहीं। तो चलो एडिटिंग कर लेते हैं। आज बनाऊंगी स्ट्रॉबेरी का हलवा। तो पहले स्ट्रॉबेरी को कट के और प्यूरी बना लिया। अभी कढ़ाई में 1 चम्मच घी ऐड किया, 1 बाउल सूजी पहले घी में अच्छी तरह से भून के रेडी करती हूँ। रेडी करने के बाद जो प्यूरी बनाया उसमें ऐड कर दिया, अच्छी तरह से मिक्स किया और लास्ट को शुगर ऐड कर दिया। शुगर ऐड करने के बाद और थोड़े टाइम कुक किया, शुगर भी मेल्ट हो गया। तो अभी देख ही सकते हैं, कलर भी बहुत ही प्यारा आया। तो एक प्लेट में निकल के स्क्वायर शेप से कट लिया, प्लेट में प्लेटिंग कर दिया काजू और फ्रेश स्ट्रॉबेरी के साथ। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। तो स्ट्रॉबेरी हलवा खाने के लिए तैयार। तो जब दोपहर को मैं सारे काम लिपटा के एडिटिंग कर रहे थे, तभी बच्ची एग्ज़ाम दे के आई। फिर उसको नाश्ता दिया और
क्या पेपर कैसे रहा, क्वेश्चन पेपर सब देखा ही किया। तो अच्छा 2 पेपर ही बहुत अच्छा गया। और बाद में जिद करने लगा, देख के आया आते आते काइट उड़ाने। तो फिर चलो काइट उड़ाने जाने का है टेरिस पे। तो फिर लेके गया, मैं अकेला छोड़ती नहीं हूँ टेरिस पे। तो फिर मैं और मेरे बेटी गया, हम लोग उड़ा रहे थे। फिर उसको पापा आया, ऐसे करके हम लोग थोड़ा बहुत एंजॉय किया, काइट उड़ाए। और फिर नीचे आके स्ट्रॉबेरी का हलवा बना दिया। स्ट्रॉबेरी बहुत सारा था, लेके आए थे। तो फिर वो सब नाश्ता किया, फिर उसको पढ़ाई लेके बैठा और मैं गया डिनर बनाने का। डिनर बना के हम लोग का अभी खाना हो गया, रात को डिनर भी हो गया। फिर टीवी देख रहे थे। अभी सोने का टाइम याद आया, मेरा वीडियो एंड नहीं किया, तो चलो हम लोग को बाय कर दूँ। तो मेरा वीडियो कैसे लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए गुड नाइट, बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।